लो फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आपके हमारे चैनल टच ऑल इन वन में। फ्रेंड, आज की वीडियो में काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल होने वाली होगी। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पबजी में जो हमारा माइक ग्लिच हो रहा था, यानी कि जियो यूजर्स का जो बहुत लोगों का यहाँ पे माइक है जो ग्लिच हो जाता था, मतलब कि आवाज़ है जो नहीं जा रही थी, ना किसी का यहाँ पे साउंड आ रहा था। चाहे जो आप जो पबजी ग्लोबल खेल रहे हो या केआर खेल रहे हो, दोनों में ही ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पे मैं जो सो गाइस लेके आया हूँ इसका बहुत ही आसान सा सिंपल सोल्यूशन, जो कि है जो आपको ये जो सिंपल से यहाँ पे सेटिंग कर लेनी है, जिसके लिए बड़े आसानी से जो आपका यह है जो ग्लिच है, जो माइक है जो ग्लिच है, नॉट वर्क नहीं कर रहा है सही से, वो बड़े आसानी से वर्क हो जाएगा। मुझे भी ये ट्रिक मुझे पहले नहीं पता थी, मुझे जैसे ही ये ट्रिक पता लगी तो मैंने सोचा फटाफट से अपने सारे भाइयों को बता दी जाए ताकि सबकी ये जो यहाँ पे हेल्प हो सके। इसीलिए आप है जो वीडियो है जो सारे अपने पबजी भाइयों के साथ है, जो जो लोग पबजी खेलते हैं उनके साथ जरूर शेयर करिएगा, ताकि जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास है जो ये प्रॉब्लम जिनके साथ हो रही है उनके साथ ना हो, और वो जो अपने गेम का जो अच्छे तरीके से यहाँ से आनंद ले सकें। फ्रेंड, इसके लिए क्या है, आपको जो अपने फ़ोन की जो सेटिंग पे चले जाना है। यहाँ पे प्रॉब्लम ऐप की नहीं है, आपने है जो यहाँ पे जो अपना वॉइस रिसोर्स पैक है जो उसको भी डाउनलोड कर रखा है, सारी परमिशन अलाउ कर रखी है, उसके बाद भी आवाज़ नहीं जा रही है। तो यहाँ पे क्या है, आपके फ़ोन के अंदर सेटिंग है जो होगी ऑफ हो रखी है, तो आपको उसी को यहाँ पे सही करना है। तो इस वीडियो का जो जो मैं बताने वाला हूँ, इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा, वरना आप बहुत कुछ यहाँ पे मिस कर देंगे। तो यहाँ पे क्या है, आपको सेटिंग पे आ जाना है और यहाँ पे आपको सब सेटिंग में जो सर्च का ऑप्शन मिलता है, तो आपको सर्च वाले ऑप्शन पे चले जाना है और वहाँ पे आपको क्या सर्च करना है जो मैं बता रहा हूँ, इसी तरीके से आपको बिल्कुल जो सर्च कर लेना है डीएनएस। तो यहाँ पे आपको डीएनएस सर्च कर लेना है। डीएनएस सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे जो प्राइवेट डीएनएस करके यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन मिल रहा है, तो प्राइवेट डीएनएस में आ जाना है। प्राइवेट डीएनएस में आने के बाद आपको नीचे देख सकते हैं कुछ इस टाइप से लिखा मिलेगा प्राइवेट डीएनएस। तो प्राइवेट डीएनएस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके फ़ोन में जो ये ऑफ पे सेट होगा, तो मैंने यहाँ पे इसको ओपन कर दिया है, तो आपको ऑफ पे सेट होगा, तो ऑफ सेट आके इसको प्राइवेट डीएनएस, और सबसे तीसरा वाला ऑप्शन यहाँ पे हमारा दे रखा है प्राइवेट डीएनएस हॉट्स नेम, तो आपको हॉट्स नेम पे आ जाना है। और यहाँ पे जैसा कि यहाँ बिल्कुल लिख रखा है डीएनएस, जो कि स्मॉल में है, डॉट लगाना है, गूगल लिख देना है। तो आप इसको मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा आपको क्या लिखना है, तो आप वहाँ से भी देख के लिख सकते हैं। आपको बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे जो dns.google आपको यहाँ लिख देना है और सिंपली से यहाँ सेव कर देना है। और यहाँ से जो इसको जो सारे अलाउ है, बस हो गाइस, जाके आप अपना है जो आप जाके चेक कर सकते हैं पबजी मोबाइल, उसमें है जो जो ग्लिच था, वो प्रॉब्लम है जो आपकी सॉल्व हो चुकी होगी। आपके जो माइक से जो आवाज़ है वो आना वापस चालू हो गई होगी। सो फ्रेंड, ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, तथा ऐसी नॉलेज वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। सो फ्रेंड, थैंक्स फॉर वॉचिंग।